दुनिया में सबसे भारी उड़ने वाले पक्षी का नाम बताएं तो उस पक्षी का नाम है ग्रेट बस्टर्ड, जिसको हम महान तिलोर भी कहते हैं। ये दुनिया का सबसे भारी उड़ने वाला पक्षी है। इसका वजन लगभग 20 किलोग्राम तक हो सकता है। जो इसके पंख है, ये अपने पंखों को 8 फीट तक फैला सकता है। इतना भारी होने के बावजूद ये उड़ने में भी सक्षम है। ये पक्षी यूरोप और एशिया के घास के मैदानों में पाया जाता है। जो नर तिलोर होता है, नर तिलोर मादा तिलोर से ज़्यादा भारी होता है।